कभी फूल का बगीचा ध्यान से देखा है? वहां हर फूल अलग होता है। कोई लाल, कोई पीला, कोई छोटा, कोई बड़ा। फिर भी बगीचा सुंदर इसलिए लगता है क्योंकि हर फूल अपनी जगह पर खिलता है, किसी और जैसा बनने की कोशिश नहीं करता। जिंदगी भी बिल्कुल फूल के बगीचे जैसी है। हर इंसान अलग है और हर किसी का वक्त अलग है खिलने का। इसलिए खुद को किसी से कंपेयर मत करो, बस अपनी जगह पर खिलना सीखो।